Hello everyone, my name is Saurabh. Welcome to my channel CBA Fitness. That's conceive, believe and achieve. So guys, आप लोगों के साथ आज एक और सप्लीमेंट रिव्यू और आज जो सप्लीमेंट में रिव्यू करने वाला हूं वो है रॉयलेंट कंपनी का हरिकेन प्री वर्कआउट विच इज दिस. सो मैं आप लोगों को इस प्रोडक्ट के बारे में जानकारी दूंगा. इसके इंग्रेडिएंट्स क्या हैं, इसका पाउडर की मिक्सिबिलिटी कैसी है, इसका टेस्ट कैसा है, इफेक्टिवनेस, प्राइस. सो ऑल दिस पैरामीटर्स आज मैं आपको बताऊंगा. सो जैसे कि आप लोग जानते हैं कि इंडियन मार्केट में सप्लीमेंट इज लाइक फ्लडेड दिस डेज. मतलब देयर वाज अ टाइम जब सिर्फ यूएस की कंपनियां ही ये प्री वर्कआउट, पोस्ट वर्कआउट, वे प्रोटीन, मल्टीविटामिन, फैट बर्नर्स वगैरह बनाते थे. बट नाउ डेज अगर आप जैसे अमेजोन वगैरह सर्च करो या कोई भी हेल्थ की मीन्स वेबसाइट सर्च करो जहां पे आपको सप्लीमेंट्स मिलते हैं, यू विल सी जितने यूएस ब्रांड है उतने इंडियन ब्रांड भी अब आ रहे हैं. सो व्हाट आई डू इज वंस इन ए वाइल आई ऑलवेज बाय इंडियन प्रोडक्ट टू सी कि भाई क्या हाउ अवर इंडियन मीन्स मैन्युफैक्चरर्स आर कमिंग अप, कि भाई उनके प्राइसेस क्या है. प्राइसेस तो खैर नो डाउट काफी इकोनॉमिकल है कंपेयर टू यूएस ब्रांड. सो उनके इफेक्टिवनेस कैसा है, उनका प्राइस कैसा है, पाउडर का मिक्सिबिलिटी वगैरह कैसा है, कि मतलब कहाँ है हम, लाइक आर वी कमिंग टू द यूएस स्टैंडर्ड और वी आर ऑलरेडी मीन्स वी आर सरपासिंग देम. सो दैट्स द रीजन आई कीप बाइंग इंडियन सप्लीमेंट एंड कीप ट्राइंग एंड मेक रिव्यू सो दैट अगर आप लोग कल को ये प्रोडक्ट खरीदना चाह रहे हैं तो दिस रिव्यू विल डेफिनेटली हेल्प यू टू मेक अप योर माइंड. सो विदाउट एनी फर्दर डिले लेट्स कम बैक टू द सप्लीमेंट. और अब मैं आपको फर्स्ट इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में बता देता हूं. सो जैसा कि प्री वर्कआउट मीन्स वर्कआउट के पहले आपको लेना है. सो वर्कआउट के एटलीस्ट 20-25 मिनट्स मे बी 30 मिनट्स पहले आप इसको ले सकते हैं. और एक सर्विंग जो है वो 10 ग्राम की है. इसके अंदर एक स्कूप आएगा जो मैं अभी आपको दिखाऊंगा. सो एक स्कूप है 10 ग्राम का, वो पाउडर पूरा 10 ग्राम आपको इसमें लेना है और करीब 250 से 300 ml पानी में आपको उसको मीन्स शेक करना है और पी जाना है. सो सर्विंग एक स्कूप में 10 ग्राम है. और अगर मैं इसकी अमाउंट मीन्स इंग्रेडिएंट्स की अब बात करते हैं कि एक 10 ग्राम के सर्विंग में आपको क्या क्या मिलने वाला है. सो तो पहला चीज जो मिलेगा वो है कैफीन 300 mg. सो कैफीन इज गुड फॉर मेंटल अलर्टनेस, फोकस. सो कभी कभी आप लोग ने देखा होगा कि भाई शाम वाम के टाइम में जब हम ऑफिस से आते हैं तो थकावट होती है, जिम जाने का उतना मन नहीं करता. तो ये जो कैफीन होता है इट गिव्स यू काइंड ऑफ अलर्ट फीलिंग, एक जो बोलते हैं ना एनर्जाइज फीलिंग देता है. सो दैट्स द रीजन पीपल से कि भाई कॉफी पियो, यू विल फील मच मीन्स एनर्जेटिक. सो या कॉफी इज डेफिनेटली कैन वर्क, बट कॉफी का जो डोज होता है वो काफी लो होता है. मीन्स कैफीन का डोज काफी लो होता है. मीन्स मे बी 80 mg to 100 mg के बीच में होता है. दैट टू अगर आप बहुत ही स्ट्रॉन्ग कॉफी पी रहे हैं. और उसके अलावा उसमें क्योंकि हम मिल्क और शुगर ऐड कर देते हैं तो उसका जो इफेक्टिवनेस होता है वो थोड़ा कम हो जाता है बॉडी पे. वेयर एज यहाँ पे क्या हो रहा है कि आपको 300 mg का कैफीन डायरेक्ट मिल रहा है. सो विच इज अ गुड पॉइंट. देन मूविंग ऑन टू सेकेंड थिंग, सिट्रीन मैलाटेट विच इज 2.5 grams. So what does citral malatate does? It gives you a muscle endurance and muscle pump. So जब हम वर्कआउट करने के बाद जो एक पंप आती है, जो हमारी नसें एकदम फूलने लगती हैं, जो हम लोग को दिखता है, so that is the pump. So it has 2.5 gram. Then beta align is 3.25 grams. So what does beta align does? वो मसल का फिटीक को रिड्यूस करता है. तो जैसे अगर आप मान लीजिए कुछ लोग होते हैं जो 1 घंटे के वर्कआउट में मे बी आफ्टर 25-30 मिनट्स ऑफ वेट ट्रेनिंग उनको बहुत ही मतलब थकावट होने लगती है. तो जो बीटा अलाइन सप्लीमेंट है वो आपको फिटीक को रिड्यूस करता है. नेक्स्ट इज क्रिएटिन मोनोहाइड्रेट विच इज 1.25 ग्राम, विच इज लाइक अ किंग ऑफ द सप्लीमेंट. मीन्स नॉट सप्लीमेंट बट किंग ऑफ दिस स्ट्रेंथ बिल्डिंग. क्योंकि अगर मान लीजिए आपको बेंच प्रेस हुआ, स्क्वाट्स हुआ या डेडलिफ्ट हुआ, उसमें अगर आपको स्ट्रेंथ एक पॉइंट पे आके आपको लग रहा है कि यार मेरा बेंच इंक्रीज नहीं हो रहा है, जैसे अगर मैं सिर्फ 50 kg की बेंच मार रहा हूं, 50 से 55 नहीं हो रहा है या 60 नहीं हो रहा है, मैं क्या करूं? तो क्रिएटिन मोनोहाइड्रेट विल डेफिनेटली हेल्प यू इंक्रीज योर स्ट्रेंथ गाइस. दिस मीन्स दिस सप्लीमेंट अलोन लाइक क्रिएटिन यू कैन टेक लाइक 5 grams ऑफ क्रिएटिन मोनोहाइड्रेट एंड यू विल सी कि आपको डिफरेंस समझ में आएगा अपने स्ट्रेंथ लेवल एंड ऑल दैट में. देन इसमें बायोप्रीन है 8 mg. सो दैट इज वन ऑफ द सप्लीमेंट जो जनरली मैंने प्री वर्कआउट में देखा नहीं है एंड आई एम नोटिसिंग दिस फर्स्ट टाइम इन द रॉयलेंट हरिकेन प्री वर्कआउट.
बिकॉज बायोप्रीन जो है वो जनरली मैंने फैट बर्नर्स वगैरह में देखा है, जैसे अगर आप ये न्यूट्रक्स का लिपोसिक्स वगैरह देखेंगे या शायद हाइड्रोक्सी कट भी है मसल टेक का, उसमें आपको शायद बायोप्रीन दिखेगा. सो आई कैन सी बायोप्रीन हियर विच मीन्स कि इस पर्टिकुलर सप्लीमेंट में भी आपको फैट बर्निंग के जो इंग्रेडिएंट है वो है. बायोप्रीन 8 mg है और लास्ट है एल आर्जिनिन 0.08 grams. So what does L-arginine does? It is like a NO नाइट्रिक ऑक्साइड. इट एक्सपैंड्स अवर वेन्स. जहां से आपके जब वेन्स एक्सपैंड होंगी तो जो न्यूट्रिएंट्स वगैरह हैं वो प्रॉपरली सारे सेल्स को मिलेंगे. सो योर बॉडी कैन गिव यू अ ऑप्टिमम रिजल्ट. सो ये हो गई इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात. और उसके अलावा दूसरा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसकी यूनिकनेस. अब आजकल आप लोगों को मालूम है कि भाई हर जगह फेक सप्लीमेंट्स बहुत बिक रहे हैं. तो अगर आपका जो भी, अगर आप मान लीजिए रॉयलेंट का प्री वर्कआउट ले रहे हैं या रॉयलेंट का कोई भी प्रोडक्ट ले रहे हैं, तो व्हाट यू कैन डू इज उसके साथ एक यूनिक कोड आता है यहाँ पे. तो ये कोड आप रॉयलेंट का मोबाइल ऐप डाउनलोड करके ये कोड डाल के चेक कर सकते हैं वेदर दिस प्रोडक्ट इज जेन्यून और नॉट, विच इज अ गुड थिंग, राइट. मतलब अगर कल को मैं कुछ खरीद रहा हूं और अगर मेरे दिमाग में पूरे टाइम वो डाउट रहे यार ये जेन्यून है कि नहीं, ऐसा है कि नहीं, तो उससे बेटर है कि मैं उसको फटाफट चेक कर लूं. सो एक बार मेरा डाउट क्लियर हो जाएगा तो आई कैन हैव इट विद अ पीस ऑफ माइंड. सो दैट वे इट इज अ गुड मीन्स थिंग. सो ये हो गया प्रोडक्ट के इंग्रेडिएंट्स के बारे में, प्रोडक्ट की ऑथेंटिसिटी कैसे चेक करें उसके बारे में. अगर अब मैं इसकी प्राइस की बात करूं फ्रेंड्स, तो प्राइस इसकी जो प्राइस यहाँ पे लिखी हुई है वो है 1999. जो यहाँ पे दिया हुआ है वो है 1999. और जो मैंने इसको खरीदा है Amazon प्राइम में जाके, आई हैव गॉट समवेयर अराउंड आई थिंक 1200 या 1300 में आई हैव गॉट दिस. और ये जो फ्लेवर है ये ऑरेंज फ्लेवर है एंड इसमें 300 ग्राम्स है टोटल साइज और 30 सर्विंग है. मीन्स आपका वन मंथ का सप्लाई है ये. सो दैट इज ऑन द प्राइस. नाउ लेट्स गो ऑन टू द मिक्सिबिलिटी एंड द टेस्ट. So now what I will do is I will take this powder and this is the water. अब ये आप देख रहे हो ये मैंने करीब 250 ml का पानी लिया है. So जो पानी का जो क्वांटिटी है गाइज वो आपके ऊपर है कि आपको कितना लेना है. जैसे मुझे थोड़ा सा टेस्ट हार्ड चाहिए तो मैं कम पानी लेता हूं. और उसका दूसरा फायदा ये भी होता है कि भाई आप बहुत ज्यादा पानी लेंगे तो थोड़ा ब्लोटनेस फील होगा. क्यों? क्योंकि हमको 25-30 मिनट्स के बाद ही वर्कआउट करना है. तो मैं ज्यादा पानी नहीं लेता जब भी मैं प्री वर्कआउट लेता हूं. तो 250 या मैक्स 300 ml आपको पानी लेना है. और इस तरह का इसमें पाउडर है ये देखिए एक पूरा स्कूप या ऐसे पाउडर है. ये पूरा एक स्कूप आपने ले लिया जो है इसमें ये पूरा स्कूप 10 ग्राम का एक स्कूप है ये ले लिया और इसमें ऐसे हमने डाल दिया. सो इसको बंद कर देता हूं मैं. और अब ये देखिए ये ऐसा है. अब इसको मैं सिर्फ 4 या 5 शेक दूंगा और ये आराम से पाउडर इसमें घुल जाएगा. देखिए तो इसके मिक्सिबिलिटी के बारे में कोई इश्यू नहीं है फ्रेंड्स. आराम से देखिए पाउडर मिक्स हो गया, कहीं कोई लम्प्स नहीं फॉर्म हो रहे. सो मिक्सिबिलिटी इज वेरी गुड. नाउ टेस्ट के बारे में अगर मैं बात करूं, ऑरेंज फ्लेवर है ये. तो फ्लेवर इज गुड. आपको अगर आपने ग्लूकॉन डी वगैरह पिया है तो ये टेस्ट उसके नजदीक है. मतलब एग्जैक्ट नहीं कहूंगा लेकिन उसके काफी नजदीक है. सो टेस्ट वाइज भी ऑल्सो गुड. प्राइस मैंने आपको बता ही दिया 1200 या 1300 के आसपास ही ये पड़ेगा. सो ओवरऑल इट्स अ गुड डील. मतलब अगर एक प्री वर्कआउट ढूंढ रहे हैं तो या अगर आप शुरू करना चाहते हैं तो डेफिनेटली यू कैन गिव अ ट्राई टू दिस रॉयलेंट. बिकॉज इंग्रेडिएंट वाइज अच्छा एक अच्छा ब्लेंड है और सारे इंग्रेडिएंट्स मेंशन हुए हैं. जैसे ज्यादातर क्या होता है मैंने देखा है जो यूएस की कंपनीज होती हैं वो क्या करेंगे, लिख देंगे एक स्कूप 15 ग्राम और प्रोप्राइटरी ब्लेंड में मीन्स लिख देते हैं प्रोप्राइटरी ब्लेंड 15 ग्राम का प्रोप्राइटरी ब्लेंड और उसमें इंग्रेडिएंट्स लिख देंगे. बट नाउ यू डोंट नो कि कौन सा इंग्रेडिएंट कितनी क्वांटिटी में है. क्योंकि प्रोप्राइटरी ब्लेंड मतलब यू डोंट नो कि भाई क्रिएटिन कितना डाला है, कैफीन कितना है, सिट्रिल मैलाटेट कितना है, बीटा एलाइन कितना है. सो इस तरह से इंडिविजुअली मेंशन करना इज वेरी गुड थिंग. सो हैट्स ऑफ फॉर दैट गुड पॉइंट्स. और यहाँ पे लिखा है बैंड मीन्स फ्री फ्रॉम बैंड सब्सटेंस, मेक इन इंडिया, ऑल दोज थिंग्स आर गिवन हियर. सो आई होप ये means this video has helped you to get a good knowledge about not only about Royalent but also pre-workout drinks. So generally अगर आप
एक प्री वर्कआउट ड्रिंक्स ढूंढ रहे हैं, सो ऑल दिस इंग्रेडिएंट जो मैंने अभी बोले थोड़ी देर पहले आर वेरी इंपॉर्टेंट इन दैट प्री वर्कआउट. इनफैक्ट वो इंडिविजुअल इंग्रेडिएंट भी आपको हेल्प करेगा, बट अगर वो सारा चीज एक ही मीन्स अगर हमको एक ही सप्लीमेंट में मिल रहा है तो उससे अच्छा क्या हो सकता है, राइट? इंस्टेड ऑफ टेकिंग क्रिएटिन अलग से, कैफीन अलग से, बीटा अलाइन अलग से, उससे अच्छा अगर हर चीज एक में ही आ गया तो दैट्स इजी, मतलब आपको कैरी करना भी इजी हो जाता है, आपको लेना भी इजी हो जाता है. सो दैट्स द रीजन प्री वर्कआउट आई ऑलवेज इंडिविजुअल सप्लीमेंट से ज्यादा मैं हमेशा प्री वर्कआउट्स को प्रीफरेंस देता हूं, क्योंकि मेरे को हर चीज एक ही जगह मिल जाती है. So with this I'm bringing my video to an end, and in case अगर आपको इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के बारे में कोई भी क्वेश्चन है या कुछ भी आप मेरे से पूछना चाहते हैं तो प्लीज कमेंट बॉक्स में अपने क्वेश्चन डालिए एंड आई विल डेफिनेटली गेट बैक टू यू. और अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज हिट द लाइक बटन गाइज, बिकॉज आई नीड ऑल योर सपोर्ट एंड हेल्प टू ग्रो माई चैनल. एंड टेक 2 मिनट्स मेरे चैनल पे आप जाइए, क्योंकि मैं बहुत सारे वर्कआउट वीडियोस और सप्लीमेंट रिव्यूज बनाता हूं जो आई एम वेरी श्योर कि आपको कनेक्ट होगा और आपको बहुत अच्छा लगेगा. सो विद दिस आई एम साइनिंग ऑफ नाउ एंड आई विल सी यू विद अनदर वीडियो वेरी सून. गुड बाय, स्टे फिट.